दोस्तों दोस्तों पुराने ज़माने में एक ट्रेन चलती थी आज से 20-25 साल पहले। तो वो कोयले की ट्रेन थी, कोयले से चलती थी, भाप से चलती थी। तो आज मैं उस ट्रेन की आवाज़ निकाल रहा हूँ, पुरानी ट्रेन की। तो ध्यान से सुनिए। ये स्टेशन पर से चलने वाली है। धन्यवाद।